हे एवरीवन, वेलकम और वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे ही होंगे और मैं भी अच्छी ही हूँ। मैंने बनाना शुरू किया है मफलर, गलबन बोल सकते हैं जिसे आप। अभी ये 44 इंच का हो गया है। मैं इसको 60 इंच का बनाऊंगी। ऊन है, इसको मैंने ऑनलाइन मीशो से ऑर्डर किया था। मुझे 200 ग्राम का पड़ा था 154 रुपीज़। आप भी ऑर्डर कर सकते हैं। लोकल दुकान सब में भी देखा था लेकिन ऐसा ऊन नहीं मिल रहा था। ये भी उतना खास ऊन है नहीं, मगर ठीक है। सिंपल डिज़ाइन ही बना रही हूँ, कोई टफ नहीं है ये। जब मैं 8th क्लास में थी ना, तो उस टाइम हम लोग को अपने क्लास में ये SUPW में जमा करना था, मफलर गलबन बना के। तब मैंने सीखा था। इसमें मेहनत तो है, टाइम टेकिंग भी है, लेकिन रेडीमेड होता है ना, लंबा नहीं मिलेगा आपको, और साथ में इसमें ये ज़्यादा आपको गर्म भी रखेगा। तो इसलिए सोचा क्यों ना इस बार एक गलबन बनाया जाए। वैसे भी अभी मेरे कुछ और काम तो है नहीं। Two hours later. ये क्या है? क्या है बोलते बहन? हैं एक हाथ उठ खुजली विजली करता है ना, आरू सारू? ये शायद बड़ा वाला आरू है। ऑल है, ऑल। मम्मी ने बताया ऑल है ये। ऑल ऑल बोलते हैं कि ऑल बोलते हैं, पता नहीं। कटा हुआ था इसीलिए हम लोग को पहचान में नहीं आया। कटिंग करके थोड़ा सा पीस लेके आई कल मार्केट से। कैसा केजी लाए मम्मी? 40 रुपया केजी। कितना था? आधा केजी था। 20 का था, आधा केजी। A few moments later. अभी मैं बनाने वाली हूँ एक दवाई जिसमें आपका खांसी तुरंत ठीक हो जाएगा। इसके लिए चाहिए सौंठ, पीपर, लौंग, इलायची और ये गोल मिर्च, गोल की बोलते हैं जिसको। और चाहिए तुलसी पत्ता और शहद। तुलसी पत्ता तोड़ के लाएंगे अभी, और शहद। इसको हम लोग ग्राइंडर में पीस लेंगे। सबको सबको अगर किसी को भी खांसी है तो ऐसा बना के खाइए, आपको बहुत राहत मिलेगा। हम लोग यही खाते हैं। दवाई वाई का सेवन ज़्यादा अच्छा नहीं होता, इसीलिए हम लोग इसे खुद बनाते हैं। खांसी में राहत मिलता है इससे। ये मेरे मम्मी पापा का घरेलू उपाय है। ये सभी वो लोग खाते थे हमेशा। इसमें टोटल 7 आइटम लगता है। अभी इसमें 5 आइटम हमने डाला है, और फिर इसको हम लोग हनी में डालेंगे और इसमें तुलसी पत्ता का रस भी डालेंगे। अभी मेरी मम्मी गई हुई तोड़ने तुलसी पत्ता। इसको हमने दरदरा पीस लिया है। गरम गरम शहद में डाल दी है उसको, और यह तुलसी पत्ता, इसका रस निचोड़ करके उसमें डाल देगी। गरम गरम शहद में डाल दी मम्मी उस क्या को, पेस्ट को, पेस्ट नहीं बोलेंगे क्या, वो जो पीसे थे उसको। और इसमें तुलसी पत्ता का रस भी मिला दी है, और थोड़ा सा गैस में चढ़ा के इसको पका ले रही है। पका ही ना ले रहे हो? हाँ। और ये बन के तैयार हो जाएगा। जब भी आपको खांसी हो तो इसको खा लेना। देसी दवाई है, मेरे मम्मी पापा का इन्वेंट किया हुआ। कौन सिखाया था आप लोग को, कि अपने से लोग सीखा? मैं डब्बा में डाल देगी ताकि बहुत दिन तक खा सके। इसको ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, नहीं तो पेट खराब हो सकता है ना मम्मी? हाँ। ठंडा होने दो थोड़ा। फाड़ दी तुम तेरे खाने के लिए हो रहा है अभी दोनों। टेस्ट कराओ, छोटा सा लेके आओ। अभी तीखा बोलेगा ना तो फिर दवाई है बच्चा लोग, मिठाई थोड़ा है।
ये है दुधड़ू रोटी। आप लोग में से बहुत लोग जानते होंगे, लेकिन मैंने पहली बार ऐसी रोटी खाई है। ये सोहराई के टाइम आदिवासियों द्वारा बनाया जाता है। इसके अंदर क्या बोलते हैं, चावल का आटा और उड़द दाल से इसे बनाया जाता है। अभी मैं खाने वाली हूँ। इसे मेरी भाभी लेके आई थी अपने घर से, अपने घर से मतलब अपने मायके से। इस तरह का है। 2 hours later. धीरे धीरे चल चांद गगन में। वाओ, मोबाइल इसका इसको ही नहीं कर पा रहा है, लेकिन सुंदर है।